दोस्तों थर्मामीटर बुखार मापने वाला यंत्र है। हवाई जहाज में थर्मामीटर ले जाने पर रोक है, लेकिन सवाल ये है कि थर्मामीटर जैसे उपयोगी यंत्र को हवाई जहाज में ले जाने पर रोक क्यों लगा दी गई है। इसका मेन रीजन यह माना जाता है कि थर्मामीटर के अंदर मरकरी यानी पारा होता है। पारा एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। पारा की एक बूंद कई टन वजन वाले एल्यूमिनियम को खत्म कर सकती है, और आपको पता ही है कि हवाई जहाज एल्यूमिनियम के मेटल की बनी होती है। अगर गलती से भी थर्मामीटर टूटा तो पूरा जहाज क्रैश हो सकता है। लेकिन हमारे दिमाग में ये सवाल उठता है कि जहाज पर लोगों का बॉडी टेम्परेचर मापा जाता है, तो बिना थर्मामीटर के कैसे मापते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि आजकल बाजारों में इलेक्ट्रिक थर्मामीटर मौजूद है, इसी से बॉडी टेम्परेचर मापा जाता है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें।